ओ मौसम है सुहाना, ये देखो किसने था जाना। अचानक धूप बन जाए बादल, यूं हवा बन जाए वायु पवन। यूं है थोड़ा सा तूफान चला, पवनों का बौछार चला। कितना है बढ़िया हवा ये, ठंडी ठंडी मंद कनी हवा चल रही है। दोस्तों आज का दिन है, आज कौन सा दिन है? आज है बुधवार 8 अप्रैल 2026, जहाँ पे 1 अप्रैल से 8 तारीख कब हो गया किसी को नहीं पता चला दोस्तों। तो जी हाँ, आज है 8 तारीख। और जैसे कि आप देख सकते हो कि आसमान में कितनी हवा चल रहा है। ये है ताड़ का पेड़, जिसको खग्गड़ भी बोलते हैं और इसे खगड़ा बोलते हैं। इससे बनता है, पता है दोस्तों, इसका अभी का मौसम है जब पता सूखा हुआ है उसको हम बनाते थे उत्ती, क्या बोलते उसको जी, अरे क्या बोलते उसको, हेलीकॉप्टर नहीं चलता है यार, पंखी बना देते पंखी। ऐसे पंखी काट के बीच में खिरका घुसा के यो ऐसा रहते यो दौड़ता था, बना के कभी दिखाएंगे आपको। ठीक है, ये है ताड़ का पत्ता दी दोस्तों। इसमें फायदा नहीं फरता, देखिए फायदा उसमें फरता है, वो ताड़ नहीं है, देखिए उसमें फायदा फरता है, देखिए। और ये है आपका बैर का पेड़ जो कि अभी नहीं फर रहा है। और नीचे है आपका पपीता, जी पपीता फरा हुआ है जो कि हम तोड़ेंगे, पकेगा कहीं ना वो पता नहीं, पक रहा है थोड़ा बेचारा। और इधर देखिए ये खेत खलियान